गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। इट्स मी पूर्वी। तो आज की वीडियो है मेरी जितने कलेक्शन है स्नैक्स के, वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो मेरी स्नैक्स कलेक्शन तो मैं आपको जो दिखाने वाली हूँ उसमें से कुछ मैं नहीं लाई हूँ, शायद मैं शॉर्ट वीडियो में दिखा दूँगी। तो आज की वीडियो में मैं कुछ इतना दिखाने वाली हूँ, तो आप देख सकते हैं। ये आपको मैं दिखाती हूँ मेरी स्नैक्स कलेक्शन। फर्स्ट में मार्शमेलो। देखो, मार्शमेलो मेरी फेवरेट है। और भी दो मार्शमेलो थे, एक मार्शमेलो की पैकेट थे छोटा ऐसा ही, और एक लंबा स्टिक मार्शमेलो थी, उन्हें मैंने खा लिया। और एक लॉलीपॉप, ये मार्शमेलो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है। और अभी ये एक फ्रूटी, और ये मेरी फेवरेट ड्रैगन फ्रूट, मैंने एक खा लिया और एक बचा था, वो आपको दिखा रही हूँ। और ये है चॉकलेट मिल्क, और ये है पेप्सी मेरे ही है, और ये मेरिंडा है, और ये दो चॉकलेट है छोटे छोटे। और ये क्या भुट्टे क्या कहते हैं, ये है एक कैंडी, दो कैंडी और ये हजमोला खाने के बाद हजम करेंगे। और ये सेंटर फूड, मैंने 5 थी, मेरे में खा लिया और 5 मेरी बहन और ये है मुझे सब खेलती हूँ। और ये स्टार तरह के कैंडी में खा लिया था, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाला। और ये है एक कैंडी, और ये है किटकैट, ये 25 रुपीज़ के किटकैट है। और ये है एक जो मुझे पसंद खाना पड़ता है। और ये नींबू है, मैं कभी कभी स्नैक्स में खाता हूँ। और ये अखरोट है, ये अखरोट मुझे बहुत पसंद है। और इसमें ग्रेप्स है, देखो गाइस 2 मिनट में। तो ये है मेरी कुछ ग्रेप्स मैं जो स्नैक्स पर खाती हूँ। और ये जिंजर, तो इसमें वीडियो स्टॉप हो जाते हैं, कुछ दिखा देती हूँ। तो ये मैं कुछ दिखा रही हूँ। और ये है एक क्या कहते हैं डिगी चोंचन करके वाली पेन। और ये है एक भगवान का, मैं जहाँ घूमने गई थी सिक्किम, वहाँ से लिया है। और ये छोटे सा लिप बाम। और ये किचन, मेरे मन कर रही थी दिखा दो आपको, इसलिए दिखा रही हूँ। किचन है, और ये मेरी ब्लू क्लिप का ढूंढ रही हूँ, मिल नहीं रहा है इससे। तो आज की वीडियो इतना ही है। अगर आपको पसंद आया तो